نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حج کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ایمان والو رکوع کرو سجدہ کرو اپنے رب کی عبادت کرو وفعل الخیر اور خیر کے کام کرو بھلائی کے کام کرو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. سورہ حج کی اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دینے کے بعد خیر کے کاموں کی تعلیم دی ہے، تلقین کی ہے. خیر کا کام کسے کہتے ہیں؟ خیر ایک ایسا لفظ ہے جس کے اندر ہر اچھا کام آ جاتا ہے. حضرات، زندگی میں مجھ سے اور آپ سے بہت سارے خیر کے کام مطلوب ہیں، انہی میں سے ایک ہے ہم اور آپ ضرورت مندوں کے کام آئیں. دنیا میں جس کو ضرورت ہے، دنیا میں جس کو حاجت ہے، دنیا میں جس کو مجبوری ہے، دنیا میں کوئی پریشان ہے، ایسے ضرورت مندوں کی کام آنا یہ مومنوں کی بہت ہی اونچی صفت ہے. ہم جس بستی میں رہتے ہیں، ہم جس ماحول میں رہتے ہیں، ہم جس محلے میں رہتے ہیں، ہم جس ماحول میں جیتے ہیں، وہاں کے لوگوں کے کام آنا چاہیے. کوئی بھوکا ہے جسے بھوک مٹھانے کے لیے ایک دو لقموں کی ضرورت ہے، کوئی پیاسا ہے جسے پیاس بجھانے کے لیے دو گھونٹ پانی کی ضرورت ہے، کوئی بیمار ہے جسے بیماری کو دور کرنے کے لیے دوائی کی ضرورت ہے، شفا کی ضرورت ہے، کوئی ننگا ہے جسے تن ڈھانکنے کے لیے لباس کی ضرورت ہے، کسی کو کسی کے مشورے کی ضرورت ہے، کسی کو کسی کی رہنمائی کی ضرورت ہے، کوئی پریشان حال ہے، کوئی مجبور ہے، ایسے آدمی کو تسلی کے دو بول کہنے کی ضرورت ہے. الغرض لوگوں کی ضرورتیں مختلف ہیں، لوگوں کی پریشانیاں بے شمار ہیں. ہم کو شریعت کیا کہتی ہے؟ ایسے ماحول میں شریعت یہ کہتی ہے تم خود غرض بن کے نہ جیو،
सेल्फिश बन के ना जियो, मैं हूँ, मेरा फायदा बस, मेरे बीवी बच्चे बस, मैं और मेरे फैमिली मेंबर्स बस, ये अच्छे मोमिन की पहचान नहीं। मिसाली मोमिन वो है जो दूसरों के काम आता है। हम ऐसी उम्मत के अफराद हैं जिसकी तारीफ करते हुए अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो। बेहतरीन और खैर उम्मत का टाइटल इसीलिए दिया गया क्योंकि तुम उखरिजत लिन्नास, तुम पैदा किए गए हो लोगों के लिए, तुम बरपा किए गए हो लोगों के काम आने के लिए। लोगों के काम आना, लोगों का फायदा करना, लोगों के लिए नफा बख्श साबित होना, इसीलिए अल्लाह ताला ने हम लोगों को दुनिया में बरपा किया, दुनिया में पैदा किया है। और दूसरों के काम आना, ज़रूरतमंदों के काम आना, ये इतनी बड़ी नेकी है, इतनी बड़ी नेकी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नेकी को जिहाद से तशबीह दी है। मुजाहिद है वो इंसान जो ज़रूरतमंदों के काम आता है, मुजाहिद है वो इंसान जो परेशान हाल इंसानों के काम आता है। फरमाया, अस्साई अलल अरमिला वल मिस्कीन कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, मिस्कीन की खबरगिरी करने वाला, बेवा की खबरगिरी करने वाला, बेवाओं मिस्कीनों गरीबों मोहताजों के काम आने वाला अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले के बराबर है। कितनी बड़ी बात प्यारे नबी ने फरमाया। और दूसरी हदीस में इससे भी अच्छी बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ये इतनी ऊंची सिफत है, नफिल इबादत से भी बड़ी सिफत है। ज़रूरतमंदों के काम आना, दूसरों के काम आना, ये इतनी बड़ी नेकी है, नफिल इबादत से बढ़कर है। एक आदमी नफिल नमाज पढ़ रहा है, दूसरा आदमी दूसरों की ज़रूरत में काम आता है, इन दोनों में दूसरा आदमी बेहतर है, इन दोनों में दूसरा आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास महबूब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअन अमशिया मा अखिन फी हाजतिन अहब्बु इलल्लाह मिन अन अतकफा फी हाजल मस्जिद शहरा। फरमाया कि किसी भाई की मदद करने के लिए मेरा दो कदम चलना, किसी भाई की मदद करने के लिए मेरा दो कदम आगे बढ़ाना इस मस्जिद नबवी में एक महीना एतकाफ बैठने से भी अफजल है। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी बात प्यारे नबी ने फरमाई। एक तो एतकाफ बैठने वाली शख्सियत कोई आम नहीं, नबी की शख्सियत, और दूसरा एतकाफ कोई आम मस्जिद में नहीं, मस्जिद नबवी में। मस्जिद नबवी में एक नमाज का सवाब 1000 से बढ़कर मिलेगा उस मस्जिद में एतकाफ। और तीसरी बात, ये एतकाफ 5 दिन 10 दिन का नहीं, मुकम्मल 1 महीने का एतकाफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअन अमशिया मा अखिन फी हाजतिन अहब्बु इलल्लाह मिन अन इअतकिफा फी हाजल मस्जिद शहरा, मेरा किसी भाई की मदद करने के लिए दो कदम आगे बढ़ाना इस मस्जिद नबवी में 1 महीना एतकाफ करने से भी अफजल है। तो गोया मालूम यह हुआ, किसी की ज़रूरत को पूरा करना, किसी की मदद करना, किसी को साथ देना, किसी के काम आना, ये नफिल इबादत से भी बड़ी नेकी है। इस बात को समझने की ज़रूरत है। इसलिए आप जो वक्त निकालते हैं किसी की मदद करने के लिए, आप जो टाइम निकालते हैं 2-4 मिनट 10 मिनट 1 घंटा जितना भी आप निकालते हैं, तो गौर करो ये आपका दूसरों के लिए वक्त निकालना कितनी बड़ी नेकी है। हम दूसरों का भला करके खुद अपना भला कर रहे हैं, आप दूसरों की मदद करके खुद अपनी मदद कर रहे हैं। ये बात हमेशा अपने ध्यान में रखिए, दूसरों का फ़ायदा करना खुद अपना फ़ायदा करने के बराबर है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। एक हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह की मोहब्बत को हासिल करने का आसान रास्ता क्या है।
अल्लाह की मोहब्बत को हासिल करने का शॉर्टकट रास्ता क्या है? शॉर्टकट रास्ता यह है कि आप दूसरों की मदद कीजिए, अल्लाह खुद आपकी मदद करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहब्बुन नास इलल्लाह अनफअहुम लिन्नास, लोगों में सबसे बेहतरीन और अल्लाह को महबूब इंसान वो है जो लोगों के लिए नफा बख्श साबित हो, जो लोगों का फायदा करता हो, लोगों का भला करने वाला, वो अल्लाह का महबूब बंदा है, अल्लाह का बहुत प्यारा बंदा है। कुछ लोग इतने प्यारे होते हैं, ऐसे हेल्पिंग नेचर होते हैं, किसी को ज़रूरत पड़ती है तो पहले वो लोग याद आते हैं। मुश्किल वक्त में, मुश्किल घड़ी में, तकलीफ़ के वक्त में हमेशा वो लोग याद आते हैं जो हेल्पिंग नेचर होते हैं, जो दूसरों का भला करने की फिक्र लेके जीते हैं। क्या रात, क्या दिन, किसी भी वक्त में आप उनके दरवाजे को दस्तक दीजिए, वो आपकी मदद करने के लिए अपनी सारी कुर्बानियाँ देते हैं, अपने आराम को कुर्बान करते हैं, अपनी नींद को कुर्बान करते हैं और अपने वक्त को कुर्बान करते हैं। ये बड़े अच्छे बंदे हैं, बड़े खुशनसीब बंदे हैं, ये अल्लाह के बड़े महबूब बंदे हैं। इसी तरीके से देखिए, ज़रूरतमंदों की काम आना, इस सिफत की वजह से हम अल्लाह ताला की नेमतों के हकदार बन जाते हैं। अल्लाह ताला की नेमतों की बारिश होती है उस बंदे पर जो दूसरों के काम आता है। अल्लाह की तरफ से उसकी नेमतों की हिफाजत होती है जो बंदा दूसरों के काम आता है, क्योंकि जो नेमत आपको मिली है उस नेमत को लेकर आप अल्लाह के बंदों की मदद कर रहे हैं। जो नेमत अल्लाह की तरफ से आपको मिली है उस नेमत को लेकर आप अल्लाह के मजबूर, परेशान हाल, ज़रूरतमंद बंदों की मदद कर रहे हैं, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला आपकी मदद कर रहा होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि अक़वामन इख्तस्सहुम लिमनाफिउल इबाद, इन्ना लिल्लाहि अक़वामन इख्तस्सहुम लिमनाफिउल इबाद, कुछ बंदे ऐसे होते हैं, अल्लाह के कुछ नेक बंदे ऐसे होते हैं, अल्लाह सुबहानहु व ताला उनको दूसरों की मदद के लिए चुन लिया होता है, दूसरों के फ़ायदे के लिए, दूसरों की बहबूदी के लिए अल्लाह ताला उनको चुन लिया होता है। वयुकर्रुहा फीहिम मा बदलूहा, जब तक ये लोग अल्लाह की नेमतों को अल्लाह के बंदों पर खर्च कर रहे होते हैं, अल्लाह उनकी नेमतों की हिफाजत कर रहा होता है। और जिस दिन से ये लोग अल्लाह की नेमतों को अल्लाह के बंदों पर खर्चना बंद कर देंगे, अल्लाह तबारक व ताला भी उन पर ख़जानों के रास्ते बंद कर देता है, नेमतों के दरवाजे बंद कर देता है, मतलब उनकी नेमतों की हिफाजत नहीं होती है। वहव्वलहा इला गैरिहिम, फिर फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला उन नेमतों को दूसरे बंदों पर मुंतकिल कर देता है जो बंदे के उसके बंदों की मदद कर रहे होते हैं। गोया मालूम यह हुआ, हमारा दूसरों की मदद करना खुद अपनी मदद करना है, हमारा दूसरों का भला करना खुद अपना भला करना है, हमारा दूसरों के काम आना खुद अपने काम आने के बराबर है। ये तबरानी की हदीस, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को हसन कहा है। इसी तरीके से देखिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के जिस्म में 360 जोड़ हैं, रोज़ाना 360 जोड़ों के 360 सदका हमारे ज़िंदगी में वाजिब होते हैं। रोज़ाना हम पर 360 सदकात अल्लाह के रास्ते में देना है। 360 सदकात अदा करने की जो राहें हमको बताई गई, उसमें से एक रास्ता क्या है? वो युईनु ज़ल हाजतिल मलहूफ़, वो युईनु ज़ल हाजतिल मलहूफ़, परेशान हाल ज़रूरतमंद इंसान के काम आ जाओ, 360 सदकात आपकी तरफ से अदा हो जाएंगे। जैसे कि उसी हदीस में बताया गया कि
चाश्त की नमाज अगर आप अदा करेंगे 360 सदक़ात अदा हो जाएंगे। वैसे ही फरमाया किसी ज़रूरतमंद इंसान, किसी मजबूर इंसान की मदद कर दो, आपके 360 जोड़ों के सदक़ात अदा हो जाएंगे। इसी तरीके से देखिए, दूसरों की मदद करना ये नुसरत इलाही का हकदार बनने के बराबर है। दूसरों की मदद करना खुद अपनी मदद, अल्लाह की मदद को हासिल करने का एक बेहतरीन जरिया है। आपने किसी यतीम की किफालत की, आपने किसी बेवा को सहारा दिया, आपने किसी बेआसरा को आसरा दिया, आपने किसी मिस्कीन की मदद कर दी, तो ये इतनी बड़ी नेकी है। इस ज़मीन पर अल्लाह तबारक व ताला का कानून है, अल्लाह का कानून है इस ज़मीन पर। हम और आप अल्लाह के बंदों के साथ जैसा मामला करेंगे, अल्लाह हमारे साथ वैसा मामला करेगा। अल्लाह के बंदों के साथ हमारा सुलूक जैसे होगा, अल्लाह ताला का भी हमारे साथ वैसे ही सुलूक होगा। हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन नफ़सा मुमिनिन कुर्बतम मिन कुरबि दुनिया नफ़सल्लाहु अन्हु कुर्बतम मिन कुरबि यौमिल क़ियामा। जो कोई इंसान किसी मोमिन की तकलीफ़ को दुनिया में दूर करता है, किसी मोमिन की तकलीफ़ को दुनिया में दूर करता है, अल्लाह ताला क़ियामत के दिन उसकी तकलीफ़ों को दूर करेगा। وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ। फरमाया कि जो कोई इंसान किसी तंग दस्त इंसान को मोहलत देगा, किसी मजबूर इंसान को आसानियां देगा, कोई कर्ज में डूबा हुआ है, उसको कर्ज अदा करना है, उसका टाइम जरा बढ़ा देता है। किसी ने आपके पास कर्ज लिया है, वक्त पार हो चुका है, फिर भी आप उसे सताते नहीं हैं, कहते हैं कि ठीक है आइंदा महीना दे दो, दो चार महीनों के बाद दे दो, कोई बात नहीं, टाइम बढ़ा देते हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, यस्सर अल्लाह फी दुनिया वल आखिरा। आपने किसी मजबूर इंसान को दुनिया में आसानी पैदा की, क़यामत के दिन और दुनिया में और आखिरत में अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करेगा। फिर फरमाया, उमन सतरा मुसलिमन सतराहुल्लाहु फी दुनिया वल आखिरा। जो कोई किसी मुसलमान की पर्दा पोशी करता है, किसी मुसलमान के ऐबों को देखकर पर्दा डाल देता है, किसी को नहीं बताता, अल्लाह तबारक व ताला दुनिया और आखिरत में उसके ऐबों पे पर्दा डाल देगा। मालूम यह हुआ, यह अल्लाह का कानून है, वल्लाहु फी औनिल अब्दी मा कान अल अब्दु फी औनि अखी। जब तक बंदा अल्लाह के बंदों की मदद करता रहेगा, अल्लाह भी उस बंदे की मदद करता रहेगा। मालूम यह हुआ अल्लाह का कानून क्या है, हम उसके बंदों के साथ जैसा सलूक करेंगे, अल्लाह हमारे साथ वैसा सलूक करेगा। इसी तरीके से हजरात, जहाँ फजीलतें हैं, ज़रूरतमंदों के काम आने की जितनी फजीलतें हैं, वहीं अगर हम ज़रूरतमंदों के काम नहीं आते हैं, हम ज़रूरतमंद इंसान को देखकर भी आंख बंद करके गुजर जाते हैं, ज़रूरतमंद इंसान की मदद नहीं करते हैं, तो ऐसे इंसानों के लिए बड़ी वईदें सुनाई गई हैं। एक हदीस है अमर बिन मुर्रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बादशाह होता है, जो हाकिम वक्त होता है, उसका दरवाज़ा 24 घंटे ज़रूरतमंद इंसानों के लिए खुला रहना चाहिए। कब किसे क्या ज़रूरत होगी पता नहीं, बादशाह का दरवाज़ा ज़रूरतमंद इंसानों के लिए खुला रहना चाहिए। अगर कोई बादशाह अपना दरवाज़ा ज़रूरतमंद इंसानों के लिए बंद कर देता है, ज़रूरतमंद इंसान हाकिम वक्त तक पहुंच नहीं सकता, पुलिस रुकावट बन जाती है, ऐसे बादशाह के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वही सुनाई, जो बादशाह ज़रूरतमंद इंसानों के लिए दरवाज़ा बंद कर दे, अल्लाह भी उसके लिए अपना दरवाज़ा बंद कर देता है। मतलब क्या है, अल्लाह की मदद ऐसे ओहदेदार के साथ नहीं होगी, अल्लाह की मदद ऐसे बादशाह के साथ नहीं होगी। लिहाजा हजरात, आप समाज के
ओहदेदार हैं, आप समाज के ज़िम्मेदार हैं, आपको अल्लाह ताला ने कोई ओहदा दिया है, आप होशियार हो जाइए, ज़रूरतमंदों के आप काम आइए। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब यह हदीस सुने तो फौरन उन्होंने एक आदमी को मुकर्रर कर दिया, कहा जो भी इन ज़रूरतमंद इंसान आए उसकी पुकार को सुनो, उसकी फरियाद को गौर से सुनो और उसकी ज़रूरत को मुझ तक पहुँचाओ। गोया के अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस को सुनने के बाद गोया समझिए कि वो एक ओहदा उन्होंने मुकर्रर कर दिया, ज़रूरतमंद इंसानों के काम आने के लिए एक इंसान को उन्होंने मुकर्रर कर दिया। ये पैगम्बरों की सिफत है, ये अम्बिया की सिफत है, ये अम्बिया के किरदार और कैरेक्टर हैं। अल्लाह अकबर, खुद गर्ज इंसान ये मोमिन नहीं हो सकता, अच्छा मुसलमान नहीं हो सकता। जितना आपके बस में है उतना आप मदद कीजिए, जितना आपकी सकत है उतनी आप मदद कीजिए। सूरह कसस पढ़िए, पैगंबरों की सिफत क्या बताई गई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब मेयार व मददगार, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब परेशान हाल मिस्र से निकले मदियन जा रहे थे, पुलिस उनका पीछा कर रही थी, अजनबी मकाम पर अजनबी मुसाफिर थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अजनबी रास्ते अजनबी शहर था मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, कोई यार नहीं, कोई रिश्तेदार नहीं, कोई मददगार नहीं, बेयारो मददगार कोई घर भी नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र छोड़ के अकेले चले गए मदियन को, कोई पहचानने वाला नहीं, कोई आशना नहीं, एक झाड़ के नीचे बैठे हुए थे। अल्लाहु अकबर, ऐसी मजबूरी के आलम में भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दूसरों के कैसे काम आते हैं, आप इस वाकये में गौर करें। पानी का पंघट था, बकरियां चराने वाले सारे लोग शाम होते हुए घर को जाते तो अपनी बकरियों को उस पंघट पे लाते, पानी का चश्मा, वहाँ पानी पिला के अपनी बकरियों को लेकर जाते। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा, कुरान कहता है वह वजद मिंदूनिहिम इम्रअतैनि तज़ूदान, वह वजद मिंदूनिहिम इम्रअतैनि तज़ूदान, दो बाहिया औरतें, दो शर्मीली लड़कियां अपनी बकरियों के लेके किनारे में इंतज़ार कर रही हैं, हम कब पानी पिलाएंगे, बाद में आने वाले इंसान पहले पानी पिलाकर अपने जानवरों को लेकर जा रहे हैं और इन दो लड़कियों को कोई मौका नहीं दे रहा है, क्योंकि ये दो लड़कियां बड़ी शर्मीली हैं, बड़ी हयादार हैं, उन हया की वजह से मजबूर हैं, आगे बढ़कर लोगों के दरमियान घुस के अपनी बकरियों को पानी नहीं पिला सकती। मूसा अलैहिस्सलाम देख रहे थे, मूसा अलैहिस्सलाम इन दो औरतों की मजबूरी को देखा, मजबूर औरतों की मजबूरी को देखे सीधे आगे बढ़े और पुकार कर कहा लाओ अपनी बकरियों को, उन बकरियों को पानी पिलाया, फिर कहा अब जाओ घर को। अल्लाह अकबर, यह है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कैरेक्टर, दूसरों के कैसे काम आते हैं। हमारे हम कहाँ हैं ऐसे अखलाक के सिलसिले में, हम क्या समझते हैं मुझे उस फ़कीर से क्या लेना देना है, मुझे उस बीमार से क्या लेना देना है, मुझे उस मजबूर से क्या लेना देना है, मुझे उस दीवाने से क्या लेना देना है। नहीं हजरत, किसी इंसान को भी परेशानी में आप देखो उसके काम आने की कोशिश करो। खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों के कैसे काम आते थे, हालांकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई दरबार नहीं था, कोई भी इंसान किसी भी वक्त में रात दिन के 24 घंटों में कभी भी मजबूर इंसान ज़रूरतमंद इंसान अल्लाह के नबी के पास आ सकता था और डायरेक्ट मुलाकात कर सकता था। इतनी बड़ी शख्सियत होने के बावजूद हमारे नबी 24 घंटों में कोई भी इंसान ज़रूरतमंद इंसान डायरेक्ट अल्लाह के नबी से मुलाकात करता था, कोई दरमियान में वसीला नहीं, किसी कोई पुलिस नहीं था। बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला बयान करते हैं कानतिल अम्मतु मिन ईमाई मदीना ताखुज़ु बियदी रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतंतलिक बिही हैसु शात। मदीने की कोई लौंडी सीधे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आस्तीन पकड़ती,
कुर्बान जाइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर। वो औरत जिधर लेकर जाती अल्लाह के नबी उधर जाते। मुस्नद अहमद की एक रिवायत में है, वो औरत ज़रा पागल किस्म की थी, दीवानी किस्म की थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक यहाँ गौर करना है। औरत जहाँ लेकर जाती आस्तीन पकड़ के, अल्लाह के नबी उस औरत के पीछे जाते थे। कैसी दूसरों के कैसे काम आते थे। मजबूर इंसान, दीवाना इंसान, ऐसे मजबूर इंसानों के अल्लाह के नबी कैसे फरियाद सुनते थे। एक होती है मजबूर इंसान की मदद करना, और दूसरी बात होती है मजबूर इंसान की बात को गौर से सुनना। आप अगर मदद नहीं कर सकते, मजबूर इंसान की बात को ज़रा गौर से सुनिए, उसका गम आधा हल्का हो जाएगा। सामने वाले की बात को सुनने के लिए वक्त निकालना और उसकी बात को गौर से सुनना, ये भी आपकी मदद है। हज़रात गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कैसे वक्त में बात सुनते हैं, कैसे वक्त में मजबूरों की बात अल्लाह के नबी सुनते हैं। हदीस में आता है कि इकामत कह दी गई, सहाबा कराम सफ में खड़े हो गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ले पे खड़े होने के लिए आगे बढ़ रहे हैं नमाज पढ़ाने के लिए, इकामत कह दी गई है। ऐन उसी वक्त में एक इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक लेता है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बात को गौर से सुन रहे हैं। एक रिवायत में है वह उस आदमी की बात अल्लाह के नबी इतनी देर खड़े होकर सुनने लगे, इतनी देर तक सुनते रहे, खड़े खड़े सहाबा इकराम को ऊँगना भी आ गया, ऊँग आ गई। तो गोया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरतमंदों की बातों को कितना गौर से सुनते थे। इकामत कह दी गई, इसके बावजूद अल्लाह के नबी ज़रूरतमंदों के इतना ज़्यादा काम आते थे। ये अखलाक क्या हमारे पास मौजूद हैं, होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये प्यारे अखलाक हैं। कभी ज़रूरतमंद इंसान की ज़रूरत को पूरा करने के लिए आपके पास कोई ताकत नहीं होती, दौलत नहीं होती, तो ऐसे वक्त में इस्लाम का ये हुक्म है, अल्लाह ताला कहता है कम से कम आप उसकी तरफ से सिफारिश कर दीजिए, उसकी तरफ से आप सिफारिश कर दीजिए। फरमाया कि मैं यशफा शफातन हसनतन यकुल्लहु किफ्लु मिन्हा, जो आदमी भी किसी के तरफ से सिफारिश करता है, शफात करता है, उसको भी बराबर अजर व सवाब मिलेगा। मिसाल के तौर पर कोई इंसान नौकरी की तलाश में है, अल्लाह ताला ने आपको ओहदा दिया है, आपकी बात दुनिया में चलती है, आप किसी को बोलेंगे तो सामने वाला आपकी बात को नहीं निकाल सकता, आपकी बात चलती है, आपका पावर चलता है, आपके पास टॉकिंग पावर है। एक आदमी नौकरी की तलाश में है, आपके पास आया है, किसी कंपनी के ओनर को आप जानते हैं, आप उसके पास गए या फ़ोन करके दो बोल बोल दीजिए, सिफारिश कर दीजिए कि फ़लाँ बंदे को मैं भेज रहा हूँ, बड़ा मजबूर इंसान है, कसीरुल आयाल है, बहुत ज़्यादा बच्चे हैं उसको, ज़रा उसकी मदद कर दीजिए, उसको काम पे ले लीजिए। अगर उसको नौकरी मिल गई आपके दो बोल बोलने की वजह से, आपकी सिफारिश करने की वजह से, आपके रिकमेंडेशन की वजह से उसको नौकरी मिल गई, कितना सवाब मिलेगा आपको। ज़िंदगी भर वो आप नौकरी करता रहेगा और आप सवाब कमाते रहेंगे। तो हज़रात, ज़िंदगी में दूसरों के काम आना ये बहुत बड़ी सिफत है, बहुत ऊंची सिफत है, ये पैगंबरों की सिफत है। पहली बात यह है कि आप दूसरों की मदद कीजिए, काम आ जाइए। अगर नहीं कर सकते, कम से कम सिफारिश करके, रिकमेंडेशन करके दूसरों की मदद कीजिए। दूसरों का अच्छे मशवरे देना भी दूसरों के काम आना है, दूसरों को अच्छा रास्ता बताना भी दूसरों को काम आना है। लिहाजा दुआ है अल्लाह सुबहान व तआला से, अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले और आप सुनने वाले सभी हजरात को ज़िंदगी में हमेशा दूसरों के काम आने की तौफीक अता फरमाए। बारे दुनिया में रहो, गमज़दा या शाज़ रहो, ऐसा कुछ करके चलो यहाँ के बहुत याद रहो। इंसान
अपने नाम से नहीं पहचाना जाता, अपने काम से पहचाना जाता है, अपने अच्छे औसाफ से पहचाना जाता है। हम दुनिया छोड़ के चले जाएंगे, हमारे मरते ही हमारा नाम मिट जाएगा, मगर हमारे अच्छे औसाफ बाकी रह जाएंगे, हमारी ऊंची सिफात और अच्छे अखलाक बाकी रह जाएंगे। लिहाजा हमेशा दूसरों का भला सोचिए, दूसरों के काम आने की कोशिश कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको प्यारे नबी और दूसरे पैगंबरों के इन आला औसाफ को अपनी ज़िंदगी में लागू करने की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिल अता फरमा, जो हस्पतालों में दम तोड़ रहे हैं इलाहुल आलमीन उनको सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमा। इलाही जो कर्ज के बोझ में दबे हुए हैं उनके कर्ज की अदायगी फरमा। जो बे औलाद हैं उनको साहिब औलाद बना, जो बे शादी हैं उनको नेक रिश्ते कायम फरमा। ऐ अल्लाह हर तरह की वबा से बला से हमारी हिफाजत फरमा, जिन्नात व शयातीन जादू के शर से हमारी हिफाजत फरमा। हम सब इंसानों के दरमियान इत्तेहाद व इत्तेफ़ाक़ पैदा फरमा। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरआन अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फ़ी मिनल आयति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुम बरुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।